बार बार जो मैं बोल रहा हूँ, आइकॉनिक ब्रिज जो एशिया को यूरोप से या यूरोप को एशिया से जोड़ता है। तो यहाँ पर हमें एक और चीज़ दिखी, नहीं ये वॉचेस की बात नहीं कर रहा, यहाँ पर टर्की में भी गणेश जी विराजमान है। तो चलो आज की गुड मॉर्निंग करते हैं ये छोटी छोटी और यूनिक गलियों के साथ। और ये छोटी छोटी यूनिक गलियां हैं इस्तांबुल टर्की की। सबसे पहले आपको बता दूं कि मेरी एक इंटरनेशनल राइड चल रही है और अभी मैं लगभग 45 to 50 डेज़ यूरोप को एक्सप्लोर करके आया हूं। और ये खड़ी अपनी बाइक जिसने मुझे अच्छी तरह से यूरोप घुमाया। और अब हम जा रहे हैं अपनी लेग 2 को एक्सप्लोर करने के लिए। बेसिकली अब हम लेग 2 जो है हमारी उसको एक्सप्लोर करेंगे, जो है हमारी मिडल ईस्ट। स्टार्टिंग हो चुकी है हमारी टर्की से और हम 2 रातों से टर्की में स्टे कर रहे हैं। इतना अच्छा लग रहा है ना इस्तांबुल में, तो हमने डिसाइड किया कि आज रात को भी हमें इस्तांबुल में स्टे करना चाहिए। पर जिस होटल में हम स्टे कर रहे थे ना, तो उन्होंने बोला कि यार रूम तो खाली है नहीं, आपने पहले बताया नहीं, प्रायर बुकिंग हुई नहीं, तो हमने रूम किसी और को दे दिया। सुबह सुबह 11 बजे हमें अपना सारा सामान शिफ्ट करना पड़ा और अभी हमने एक दूसरा रूम ले लिया है। हालत ख़राब हो गई भाई, सारा सामान सुबह सुबह सारा अनपैक्ड होता है ना, उसको पैक करा, दूसरे एक रूम पे आए और एक हमें डिसेंट सा यहाँ रूम मिल गया है। साथ में सबसे अच्छी बात, जो अभी हम स्टे कर रहे थे ना, वो 3rd फ्लोर पे था और पार्किंग भी अलग थी। यहाँ पर पार्किंग भी हमें सामने मिल गई है और रूम भी यही है। तो आज का हमारा इस्तांबुल का सफ़र है वो अकेले नहीं होने वाला, वो होने वाला है हमारा बॉबी जी के साथ। हेलो बॉबी जी। हेलो नहीं, नमस्ते। नमस्ते। तो मैं तो भाई सबसे नमस्ते करता हूँ और करवाता हूँ। एनीवेज बॉबी जी को मैं पिछले 1-1.5 साल से जानता हूँ। और बॉबी जी आप हो कहाँ से वैसे? ओरिजिनली मैं दिल्ली से हूँ, लेकिन पिछले कोई 30 साल से रह रहा हूँ बेल्जियम में। तो ये बेल्जियम में रहते हैं और ये पहले वो इंसान है जिसको मेरी इस राइड के बारे में पता था। मेरे पेरेंट्स को भी नहीं पता था कि मैं ऐसा कुछ प्लान कर रहा हूँ। 6-7 महीने पहले की बात नहीं है ये 1 साल पहले मैंने बॉबी जी को बताया था कि बॉबी जी मैं ऐसा प्लान कर रहा हूँ, तो इसमें मुझे गाइडेंस चाहिए, हेल्प चाहिए आइटनरी के लिए। तो इन्होंने इस रूट के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प किया। कैन यू से नमस्ते? नमस्ते नमस्ते। तो बॉबी जी ने काफ़ी इस रूट मैप में मेरे को बनाने में हेल्प किया और ये स्पेशल आए हैं बेल्जियम से इस्तांबुल मिलने के लिए। उसके लिए थैंक यू सो वेरी मच बॉबी जी। आज तक पता है बहुत लोग मिलने आए, उनका तहे दिल से शुक्रिया, लेकिन जो आप आए बेल्जियम से इस्तांबुल, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और इन्होंने बोलूँगा थोड़ा सा ना गोली भी दिया। एक्चुअली बताऊं तो इनके साथ प्लान था मेरा कि कुछ हमें एक्सप्लोर करना है और बेसिकली मिडिल ईस्ट को भी एक्सप्लोर करना है। पर क्या हुआ, कुछ या पर्सनल प्रॉब्लम था। हाँ, इनके साथ पूरा प्लान था मेरा मिडिल ईस्ट का एक्सप्लोर करने का, बट अनफॉर्चुनेटली इनका थोड़ा कुछ पर्सनल काम है। बाकी तो आज का हमारा ये प्लान है कि अभी हम इस्तांबुल को थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे और देखते हैं कि आज मैं क्या यूनिक देख सकता हूँ। तो अभी लगभग दोपहर के 12:30 बजे है और धीरे धीरे जो मार्केट है अच्छी खासी खुलनी शुरू हो चुकी है और क्राउड भी अच्छा खासा आ गया है। हमने अपनी फर्स्ट लोकेशन डाल दिया है। तो लोकल के साथ ट्रैवल करने का ना थोड़ा सा ये बेनिफिट होता है। बॉबी जी आप पहले टर्की आ चुके हो? जी जी। तो अभी कहाँ हमें लेके जा रहे हो? अभी हम जाएंगे फेरी पोर्ट पे, वहाँ से लेंगे हम क्रूज़, पासपोर्ट क्रूज़, जो हमको आसपास के सारे छोटे छोटे एरिया भी दिखाएगा। अच्छा, मैंने एक चीज़ ये भी सुनी है कि टर्की जो है आधा आता है एशिया में और आधा आता है यूरोप में। तो ऐसा कुछ फेरी पॉइंट है जहां हम बैठ के एशिया में भी ट्रैवल कर लें और यूरोप में भी कर लें? वही करेंगे ना, फेरी में इस कोने पे भी जाएगी और उस कोने पे भी जाएगी। तो अभी वही वाली फेरी है? फेरी पे जाएगी। तो ये बहुत सही है, एक बार फेरी का भी एक्सपीरियंस ले लेते हैं। कल तो पूरा मार्केट वाला एक्सप्लोर करके देख ही लिया था। तो यहाँ पर टर्की में जब हम कल रात को कुछ खाने पीने निकले ना, तो हमारा कार्ड जो है वो डिक्लाइन हो गया था। एंड फाइनली हमने यहाँ पर कुछ अपने कैश मतलब ले लिया है, यहाँ से अपना यूरोज एक्सचेंज करवाया है और इनफैक्ट डॉलर्स एक्सचेंज करवाया है। और $100 के हमें मिले हैं यहाँ पर 28,200 2820 हुआ ना, तो ये हमें 2820 टर्किश डॉलर यहाँ पर इनकी करेंसी मिल गई है। लीरा यहाँ पर टर्किश लीरा मिल चुका है। तो एटलीस्ट हफ्ता 10 दिन हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि हमारे पास कार्ड भी है। अगर ये हमने सिर्फ बैकअप में लिया है कि कोई प्रॉब्लम आ जाए तो हमारे पास एटलीस्ट खाने पीने का अरेंजमेंट हो। फेरी को ढूंढ रहे थे और फेरी पॉइंट पे पहुँचते पहुँचते एक पोर्ट एरिया पे तो पहुँच गए, लेकिन वो पोर्ट एरिया नहीं था। गूगल मैप से देखा तो दिखा रहा है कि लगभग हमें 1 घंटा लगेगा अगर हम पैदल वॉक करके जाएंगे और बाय कार जाते हैं तो हमें लगेंगे 20 मिनट।
तो अभी एक टैक्सी वाले से बात कर रहे हैं, तो पैदल जाना तो कोई पॉइंट नहीं बनता, 1.5 घंटा पैदल चलेंगे। वो वाला यार फेरी वाला ना रूट देखने का बहुत मन है कि एशिया से यूरोप और यूरोप से एशिया जब हम ट्रैवल करेंगे। अभी हम आ चुके हैं यहाँ से ना फेरी पॉइंट पे, और यहाँ पर जब हम आए थे ना तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी। अभी तो हमें आधा पौना घंटा हो गया हम ऐसे यहाँ पर बैठे हुए थे, और यहाँ पर इतनी सारी फेरीज दिख रही है जैसे अपने मुंबई के पोर्ट पे होता है ना, या अपने मुंबई वाला जो आपने देखा होगा सेक्शन, यहाँ पर बहुत सारी क्रूज़ होते हैं, ऐसे बोट्स खड़ी होती है, तो ऐसा ही दिख रहा है। और वो वाला ब्रिज, आई डोंट नो कैमरा आपको दिखा पा रहा है या नहीं दिखा पा रहा, बट यहाँ पर ये वाला जो ब्रिज है ये कनेक्ट करता है यूरोप को एशिया से। तो वो वाला पार्ट जो है वो एशिया का है, ये वाला पार्ट जो है यूरोप का है। और साथ में अभी हम फेरी का पता कर रहे हैं क्या क्या प्राइजेज़ हैं, कोई अलग अलग प्राइस का हर कोई बता रहा है। तो लेट्स सी क्या प्राइस हमें मिलता है, और कोशिश करते हैं कि फेरी में बैठेंगे। अगर अभी वाले पे नहीं कर पाएंगे तो शाम को एक फेरी चलती है, उस पर बैठ जाएंगे। मुर्गी भी कह रही है कि कहाँ फंस गई मैं। Yes. Okay, perfect. Yeah. No meat, no chicken. No meat, no chicken. Yes, done. Yes. Spicy. Spicy. हाँ, done. तो अपने इंडिया में वेज रोल होता है ना, तो ये वेज रोल ही हमने यहाँ पर लिया है। थैंक यू। Bye bye. सर जैसे मैंने आपको बताया था ना कि हम फेरी का पूरा प्लान कर रहे हैं, तो एक डे टाइम वाली थी। डे टाइम वाली यार मज़ा नहीं आ रहा था देखने में, बस लोग बैठे एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन हमने करी है शाम वाली, और शाम को अंदर खाना पीना, कल्चरल एक्टिविटीज़, फूड, सारी चीज़ें होंगी, लाइटिंग होगी अंदर। तो मेरा यही प्लान था कि ना थोड़ा कल्चर भी यहाँ का देखो। इसके लिए हमने नाइट वाली जो फेरी है वो बुक कर दी है। वो लगभग 7:30-8 बजे स्टार्ट होगी, हम इसी पॉइंट पे आएंगे, और तब मैं आपको वो फेरी वाला और यहाँ इनका जो कल्चरल एक्टिविटीज़ है ना, फेरी के अंदर जो भी होता होगा, तो वो सारी चीज़ें मैं खुद भी देखूँगा और आपको भी दिखाऊँगा। अभी मैं सेम वही लोकेशन पे हूँ, ग्रैंड बाज़ार में ही, और ये इतना बड़ा ग्रैंड बाज़ार है कि मैं कल उसके बैक साइड पे एक्सप्लोर कर रहा था, और आज मैं थोड़ा इस साइड पे एक्सप्लोर करने आया हूँ। तो देखते हैं आज क्या मार्केट में हलचल मैं देख सकता हूँ। तो बॉबी जी एक और चीज़ बताओ, ये हमेशा इतना ही क्राउड रहता है इस जगह पर, या अभी कोई फेस्टिवल टाइम है? नहीं, हमेशा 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 इतना ही रहता है। अभी गर्मियों में तो इससे दुगना होगा। अभी तो मौसम थोड़ा बैठ गया ना। अभी मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे यूरोप में क्या है, अभी थोड़ा सा सीज़न हो गया है, ऑफ सीज़न, तो वहाँ के ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पर आ गए, तो ये भी हो सकता है इधर भीड़। ये भी डेफिनेटली ये भी सीन है, लेकिन अब यहाँ पर भी आप जो लोग देख रहे हैं, ज़्यादातर लोग टूरिस्ट के अलावा शॉपिंग करने भी लोग आते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये मार्केट है कपड़े की और बाकी सब जो मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे होता है ना। तो यूरोप की जो रोड्स वगैरह पे जो बाज़ार लगते हैं ना, जैसे मंडी बाज़ार या सैटरडे बाज़ार, तो उसमें भी यहाँ से बहुत सामान जाता है। आप मुझे बता रहे थे ईरान भी बहुत सामान जाता है? बहुत यहाँ से ईरान, क्योंकि ईरान में जैसे बैन वगैरह लगा हुआ है तो ज़्यादा ट्रेड होता नहीं है, तो यहाँ से बहुत सामान जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर हमेशा बेसिकली बोल सकते हैं ये ना पूरा एक हब है। इस जगह को जितना आप एक्सप्लोर कर लो ना, आप, मुझे नहीं लगता कि प्रॉपरली एक्सप्लोर किया जाता है उस हिसाब से, क्योंकि हर दिन आपको, मुझे लगता है, कुछ डिफरेंट देखने को मिलेगा। डिफरेंट यहाँ के लोग देखने को मिलेंगे। कभी यूरोपियंस का ज़्यादा यहाँ पर क्राउड दिखेगा, कभी यहाँ पर अफ्रीकन बहुत दिख रहे हैं मुझे। बहुत अफ्रीकन वगैरह भी है। अफ्रीकन का क्यों है यहाँ पर ज़्यादा? क्योंकि ये ऑल्सो जो माइग्रेशन होती है ना, इलीगल माइग्रेशन होती है, वो भी एक डोर है यूरोप में घुसने का। तो यहाँ पर बहुत तरह तरह के आपको इंडियन में मिल जाएंगे, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, अफ्रीकन, तो यहाँ पर गैदर होते हैं, फिर यहाँ से धीरे धीरे आगे मूव करते हैं, इलीगली घुसते हैं अपना यूरोप में। तो बहुत हो गया। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जितना आप एक्सप्लोर करोगे उतना आपको कम लगेगा। कभी आपको इंडियन ज़्यादा दिखेंगे, कभी अफ्रीकन ज़्यादा दिखेंगे। हाउ मच फॉर दिस वन ग्लास? हाउ मच? 95 Turkish lira. Yes, Turkish money, very cheap price. Very cheap price. Yes. Very expensive. Touristic restaurant very expensive. Bizde very cheap. No, it is expensive. Vallahi bizde very cheap. Right? No expensive. Touristic restaurant expensive. तो Bizde original, no water, no sugar. everything is original. Tabii original. Öbürleri hep water inside, sugar inside, mix. No sugar, nothing. Abi original bak, iyi original. Very good. ये दे रहे हैं 95 Turkish lira का. And what is your name? Eh? What is your name? Kerem. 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 Kerem, you have a very nice smile. Thank you my friend. Nice to meet you. बढ़िया, 95 Turkish lira. Thank you my friend. Okay my friend. अच्छा, ये जो जितने भी ये जो फैब्रिक पड़ा हुआ है ना, ये सारा फैब्रिक इंडिया से आता है।
सारा जितना फैब्रिक है यहाँ तो पर। ये इंडिया से कहाँ से कोई जगह है ऐसी मुझे क्या? प्रॉपर तो नहीं पता, मेरा एक दोस्त है जो रामपुर से है, वहाँ पर ये कढ़ाई वगैरह होती है, तो मुझे मालूम नहीं एग्जैक्टली कहाँ से आता है। और एक मेरा दूसरा फ्रेंड है सिंधी, हाँ हाँ, वो उसका यही काम है, ये सारा सप्लाई करता है। यहाँ मुझे तो पता नहीं है, लेकिन कह रहे ये वाला जितना भी फैब्रिक है इंडिया से सारा आता है। तो सही है यार, ये मैंने कल ऐसे इस टाइप की शॉप्स नहीं देखी थी, लेकिन आज यहाँ पर ये वाला अलग बाज़ार है और यहाँ पर ज़्यादातर इस टाइप के कपड़े हैं। अच्छा, एक और चीज़ बताओ मुझे बॉबी भाई, ये खाली टर्की में इस टाइप का मार्केट मिलेगा या फिर मतलब और भी अरब कंट्रीज है जहाँ मिल सकता है? वैसे जितने भी इस्लामिक कंट्रीज़ हैं ना, ईरान हो गया और सीरिया हो गया, जॉर्डन हो गया, या अरब जितने भी ममालिक हैं, उनमें हर जगह आपको ऐसे सूप टाइप मार्केट और ऐसे बाजार हैं। सूप बेसिकली बोलते हैं वो जो कवर्ड होता है। कवर्ड होता है, जी जी, कवर्ड होता है वो। हाँ, वो मेरे ख्याल से तो जो मेरा आइडिया वो इसी वजह से होता है कि गर्मी वगैरह होती है वहाँ पर, रेगिस्तानी एरिया थोड़ा, तो वो कवर्ड रहता है, ठंडा रहता है अंदर से। लेकिन ये चीज़ यूरोप में नहीं देखने को मिलती। यूरोप में नहीं, यूरोप में वो कंप्लीट डिफरेंट स्ट्रक्चर है वहाँ पर। तो ये टिपिकल, ये मतलब इस्लामिक कंट्रीज जो है ना, हाँ, अरब कंट्रीज वगैरह, वहाँ पर ऐसा है कल्चर। लेकिन जो यूरोपियंस यहाँ पर आते होंगे उनको तो अच्छा लगता होगा कि डिफरेंट देखने के लिए हैं। ऑब्वियस है, वो तो अच्छा ही लगता है। आप कहीं भी जाते हो दूसरे कल्चर में, आप देखते हो नई चीज़, तो आपको फैसिनेट तो करती है ना, जैसे हमें फैसिनेट करती है, हाँ, डेफिनेटली वैसे उन्हें फैसिनेट करती हैं। तो ये इतनी बड़ी मार्केट तो वैसे भी मैं पिछले ब्लॉग में सारी चीज़ें आपको दिखा चुका हूँ और सही है यार। तो देखना, ये है छोटी सी सिलाई मशीन, क्या बात है। हाउ मच फॉर दिस? 200 लीरा। तो ये है 200 लीरा का। वेरी नाइस, वेरी नाइस। What is this? Honey and almond, otto sweet. Honey almond. Yes. Tea, spices, saffron. Do you want to see what we have? मैं लेता हूँ ये। Brother, how much for this? 1 kilo 700 lira, brother. 700? Yeah, 700 lira. 1 kilo. Lira? 1 kilo, yes. बहुत टेस्टी है। तो हमारे ना बॉबी भाई को टेस्ट करके बहुत अच्छा लगा। तो ये तो डिफरेंट है जो हमने खाया था, है ना? No, no, all of them are same price. ऑल आर सेम। Same price, but different flavors. Pistachios. तो ये हमारे बॉबी भाई ने लिया, ये 700 पर केजी है, 700 टर्किश लीरा पर केजी। तो इन्होंने अलग अलग वैरायटी यहाँ पर लिया। इनके पास भी एक बैग पैक है, इनको फ्लाइट पकड़नी है, इसके लिए बस इन्होंने इतना लिया, नहीं तो कह रहा है कि ये तो मैं बहुत सारे ले जाता। तो बहुत टेस्टी है इसीलिए। मोर देन 1 किलो ले लिया तो ले लिया। अब ये जो मार्केट्स है ना, ये ना डेडिकेटेडली ना स्पाइसेस मार्केट है। यहाँ पर स्पाइसेस ही स्पाइसेस हैं और बहुत डिफरेंट तरीके के हैं। और ये सारा जितना भी है ये सारा टर्की का ही है, कहीं बाहर से ये इंपोर्ट नहीं करते हैं। तो ये मार्केट जो है ये आपके लिए है और कुछ ऐसा व्यू है ओवरऑल। कितनी शॉप्स हैं और कस्टमर्स की बिल्कुल भी यहाँ पर कमी नहीं है। हर शॉप पे कोई ना कोई कस्टमर खड़ा हुआ है और जैसे मैंने आपको बताया ना, सबके पास ऑलमोस्ट एक ही जैसा है, बस वही है सबके पास। लेकिन ये है बिल्कुल यूनिक मार्केट जो मैंने आपको इससे पहले वाले व्लॉग में बिल्कुल डिफरेंट तरीके से दिखाने की कोशिश करी थी। कहते हैं कि पहले के ज़माने में ये वाली मार्केट ही हुआ करती थी, लोग कुछ भी परचेजिंग करते थे तो इसी वाली सारी शॉप से परचेजिंग किया करते थे। तब ये बाहर जो शॉप्स होती है ना, तो ये वाली कोई शॉप्स नहीं हुआ करती थी। और इसकी बिल्डिंग, इसका जो आर्किटेक्चर है एंशिएंट है, पता नहीं कितना टाइम पहले से बने हुए हैं ये। और ये आज भी उनकी जो पीढ़ियाँ हैं यहाँ पर शॉप्स चला रही है। अभी जस्ट हम ना ग्रैंड बाजार के बाहर आ गए और यहाँ पर ना बारिश जो है बहुत तेज स्टार्ट हो चुकी है और लोगों का जो जोश है ना बिल्कुल भी यहाँ पर कम नहीं होने वाला। इनफैक्ट मुझे लग रहा है कि जो अभी ग्रैंड बाजार के अंदर सारा क्राउड है ना, सारे लोग अंदर चले जाएंगे। और देख रहे हो अभी बाहर ही कितने सारे लोग हैं, अब सारे धीरे धीरे अंदर जाएंगे और ग्रैंड बाजार और ज़्यादा ग्रैंड हो जाएगा। क्योंकि हमने फेरी बुक कर रखी है जो हमें शाम को, मतलब रात के समय जो हम इंजॉय करेंगे, फेरी देखेंगे।
तो सबसे पहले आपको टाइम बताऊँ ना, तो इस समय 8 बज रहे हैं। उस समय बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई थी, तो हमने कुछ किया नहीं, रूम में बैठ गए थे। अभी आपको दिख रहा होगा पूरी रोड मतलब पूरी गीली गीली है। और जैसे मैंने आपको बताया था ना, हम शाम को एक फेरी बुक करेंगे, और हमने उसी समय अपनी एक फेरी बुक कर ली थी। और यहाँ पर खड़ी है बहुत ज़्यादा फेरी। यहाँ पर एक बस आई थी, पिक एंड ड्रॉप फैसिलिटी थी, हमारे होटल पे आई। उसके अंदर शायद 7-8 लोग बैठे हुए थे ऑलरेडी, तो उनके भी होटल से उन्होंने को पिक किया होगा और हमें वो यहाँ पर लेके आ चुकी है। और हमारी ड्रॉप फैसिलिटी भी है। अभी 8 बजे हैं, मेरे ख्याल से 4 घंटे का है फेरी राइड ये वाली। और अंदर सारे कल्चरल एक्टिविटी जो भी मैंने बोला, खाना पीना सब कुछ होने वाला है। तो होपफुली सब कुछ अच्छा रहे। और ये हमें ड्रॉप भी करेगी लगभग रात को 12 बजे के आसपास। और इस जगह के जो हमने टिकट के चार्जेस दिए ना, कोई यहाँ पर मांग रहा था 80 यूरोज़, कोई मांग रहा था 70 यूरोज़, कोई कह रहा था 60 यूरोज़। और एक जगह पर हमें बात करने पे पता लगा $50। तो हमने 3 बंदों के $150 दिए। इसके अंदर हमारा डिनर इंक्लूड है और सब एक्टिविटीज़ इंक्लूड है। तो ये है हमारी फेरी। और यहाँ पर ना अलग अलग फेरीज खड़ी हुई हैं। अभी मुझे 7-8 फेरीज तो यहीं पर ही दिख रही हैं। और पूरा का पूरा शहर ना उधर लाइटिंग से जगमगा रहा है, बहुत खूबसूरत लग रहा है। काफ़ी स्पेशियस है ये वाला। हमें एक्चुअली पहले लगा था कि छोटी सी एक बोट ना हो। तो हमारे दोनों चाचा जी यहाँ पर बैठे हैं और अपना खाने का आनंद ले रहे हैं। तो बॉबी जी कैसा लगा अभी आपको? बहुत अच्छा लगा सर, ऐसा पहले कभी नहीं लगा। कंपनी इतनी बढ़िया है कि अल्टीमेट। अच्छा, कंपनी की वजह से? कंपनी है मेन चीज, तो कंपनी होती है ना। चाचा जी आपको? देखो, क्रूजेस तो पहले भी बहुत करे हैं, बट इट इज ऑलवेज नॉट ऑलवेज अबाउट दी क्वालिटी। इट इज अबाउट किन लोगों के साथ आप कर रहे हैं, किनकी कंपनी में। और कंपनी, मेरा राइडर पार्टनर 2 महीने से, जिसके साथ 2 महीने दिन रात बिताए हैं। और क्या, और फिर एक और चीज आपको बता दूं, आज इसका जन्मदिन है, तो हम आज एंजॉय कर रहे हैं जन्मदिन। अरे वाह, ये तो मेरा आज बर्थडे है यार, मुझे मतलब याद ही नहीं है। और आपको भी मैंने नहीं बताया आज मेरा बर्थडे है। और थैंक यू सो मच। इधर लाइए। देखिए, अभी ये गिलास पानी से भरे हैं, अभी इसके अंदर रंग बदलेगा। ये वाइट ही रहेगा, ये बदलेगा नहीं। आज तो बदलेगा। Dünyanın kanunu besbelli, söylerim aynı şeyi, aynı şeyi. और हमारा स्टार्टर जो है वो फिनिश भी हो चुका है यहाँ पर। और अभी जो है ना बहुत अच्छा माहौल बन चुका है। काफ़ी लोग यहाँ पर गाने म्यूज़िक एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पर एक्चुअली एक मैम भी थी जो वायलिन प्ले कर रही थी। और यहाँ पर कुछ ऐसा सीन्स होते हैं, तो ये आते हैं मैम और सबकी लाइफ टाइम मूवमेंट जो होता है ना वो कैप्चर करते हैं। तो ये अपने अपने डिफरेंट एंगल से सबके लिए फ़ोटोज़ क्लिक कर रहे हैं। अभी ज़्यादा लोग नहीं हैं क्योंकि यहाँ बहुत सारे क्रूज़ चल रहे हैं। और अभी यहाँ पर भी एक क्रूज़ खड़ा था, वो भी जा चुका है। पूरा का पूरा शहर जगमगा रहा है, पूरा का पूरा शहर जगमगा रहा है। और हाँ, शायद मैंने आपको बताया नहीं कि आज है मेरा बर्थडे। और आज लगभग 9 साढ़े 9 बज चुके हैं। लगभग 12 बजे तक तो मैं यहीं पर ही रहने वाला हूँ। तो आज जो अपने बर्थडे का पूरा एंड होगा ना, तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा होने वाला है। जो अपने बड़े मेरे मुँह से निकल रहा था बड़े बुजुर्ग नहीं है वो। तो हम ना ऑलमोस्ट इसी साइज़ की फेरी के अंदर या क्रूज़ के अंदर हम बैठे हुए हैं। और ये वाला जो है थोड़ा सा क्राउडेड ज़्यादा दिख रहा है कंपैरेटिव जो हमारे वाला क्रूज़ है। और हाँ यार, डेफिनेटली ये वाला क्राउडेड है। तो यहाँ पर मुझे डेक पे भी बहुत सारे लोग दिख रहे हैं। इसके जो फर्स्ट फ्लोर है उस पर भी, और बिल्कुल टॉप के ऊपर भी बहुत सारे लोग हैं। और ये है एक बार बार जो मैं बोल रहा हूँ आइकॉनिक ब्रिज, जो एशिया को यूरोप से या यूरोप को एशिया से जोड़ता है। दिन में ये ब्रिज बहुत खूबसूरत लगता है, नो डाउट, क्योंकि यार बीच में देखो ना कुछ है नहीं, खाली साइड में वहाँ पर पिलर है और नीचे वहाँ पर एक बेस लगा रखा है। अपार्ट फ्रॉम दैट बिल्कुल ओपन है। और रात में इसकी खूबसूरती यार नेक्स्ट लेवल दिख रही है। और इसका मेन रीज़न है कि ये ना 360
360 पूरा का पूरा शहर लाइटों से जगमगा रहा है। डे टाइम में ये बहुत खूबसूरत लगती है सिटी। मुझे तो इस्तांबुल बहुत पसंद आया, लेकिन नाइट टाइम की ब्यूटी देख के ना मैं कहूँगा कि डे टाइम वाली भी थोड़ी सी फीकी हो गई है। तो मैंने ना खाना मंगा लिया अपना। मेरा वेजिटेरियन मैंने इनको बोल दिया, तो मेरे वेजिटेरियन में हाथ मत मारना। मेरा वेजिटेरियन खाना आ चुका है, इसमें है, रुक जाओ। तो ये सब कुछ खाना आ चुका है। मेरे दाल आई है और पोटैटोज़ आए हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स आई है, पोटैटोज़ और टमाटर आया है और ये आलू आ गया है। अब सर ने ऑर्डर करा था कि मेरे को खानी है फ़िश। अब बाय द फिश, अब ये आ गई है इनकी फ़िश, और इनका देखते ही ना फर्स्ट क्लास फिश आई है। इनका जैसे देखा ना, इनका ना मुंह उतर गया, लिटरली इनका ना मुंह उतर गया देख के कि भाई साहब फिश की फिश इन्होंने अभी यहाँ से। तो ऑप्शन है, देखो आलू भी है मेरे पास खाने के लिए। इनको हो गया कि अभी इन्होंने फ्रेश फिश यहाँ से उठाई है और इनको ये फ्रेश फिश दे दिया है। तो भाई ये आपको आपका खाना मुबारक हो। हम खाएंगे शुद्ध शाकाहारी खाना। तो यहाँ पर ये क्या करते हैं क्रूज में, ये ना फोटोज क्लिक करते हैं। अब ये देखो इन्होंने हमारी ऐसे अलग अलग ना फोटोज क्लिक करी है, ऐसे ही। ये देखो अच्छी तो ये भी लग रही है यार। मैं आपको दिखाता हूँ, और एक और होगी, नहीं बस। आज का दिन बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही यादगार रहा। यहाँ पर अच्छा खासा सेलिब्रेशन भी हो गया, और कुछ यहाँ पर जो हमने फ़ोटोज़ इन्होंने क्लिक करी थी ना, वो भी हमने फ़ोटोज़ ले लिया। लाइफ टाइम मेमोरीज़ हैं हम तीनों की, ऐसी एक साथ फ़ोटोज़ भी नहीं थी, तो तीनों ने दो फ़ोटोज़ यहाँ पर परचेज़ कर लिया। जितने भी फेरिस थी ना, या फिर जितने भी क्रूज़ थे
सारे यहाँ पर आ चुके हैं वापस अच्छा खासा। अभी एग्जैक्ट यहाँ पर टाइम हो चुका है रात के 12। 8 बजे फेरी स्टार्ट हुई थी, 4 घंटे लग गए फेरी को। एंड व्हाट एन अमेजिंग एक्सपीरियंस टर्की इस्तांबुल हैज़ गिवन मी। मुझे ऐसा लग रहा है मेरा गला ख़राब हो रहा है यार, मैंने इतने फ्राइज़ इतने आलू खा लिए ना यहाँ पर, बट वर्थ 100% वर्थ। तो अभी यहाँ से कुछ नहीं करेंगे हम लोग, यहाँ से जाने वाले हैं खाली अपनी पिक एंड ड्रॉप जो फैसिलिटी थी, अब वही वाली जो बस है हमें यहाँ से बस ड्रॉप कर देगी और हमारे होटल में। कुछ नहीं करेंगे यार, आज तो बहुत थकावट हो गई है, तो बस रूम में जाएंगे और सो जाएंगे। बस यही था आज का व्लॉग। मुझे लगता है मुझे यहीं पर ही एंड कर देना चाहिए। किसी भी रीज़न से आज का वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इसी के साथ अब मैं आपसे मिलता हूँ इस सीरीज़ के नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन राइट हार्ट राइट सेफ, दिस इज़ मी ड्रीम चेज़र साइनिंग ऑफ, बाय बाय।